हेलो दोस्तों, चलिए आज एक प्यारी सी कैनवास की ड्राइंग करते हैं। तो दोस्तों ये बहुत ही इजी है और खास करके लिए छोटे बच्चों के लिए है। तो बच्चे अगर देख रहे हैं तो ध्यान से देखना है। तो सबसे पहले हम पेंसिल से बर्ड की शेप दे देंगे और उसके बाद फिर ऑरेंज कलर के या फिर कोई भी कलर से आपको जो अच्छे लगे उससे पेंसिल पेंट से पेंट कर लेना है। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखिएगा। और स्क्रीन पे जो वेबसाइट जा रही है वो मेरी ही वेबसाइट है, आप चाहें तो वहाँ से भी ड्राइंग सीख सकते हैं। मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, एक बार ज़रूर चेक कीजिएगा। दोस्तों पूरी तरह से ड्राइंग करने के बाद हम इसे हाथ से या फिर टिश्यू पेपर से मिला लेंगे और उसके बाद बर्ड में काले कलर की पेंट कर देंगे या फिर मार्कर से, या फिर आपके पास ब्रश है तो आप फिर ब्रश से कर सकते हैं। नॉर्मली मैं ऐसे मार्कर से ही करता हूँ। दोस्तों अब हमारी बर्ड कंप्लीट हो गई। अब हम इसके लिए कोई एक छोटी सी डाली दे देंगे जिसपे बर्ड अच्छे से बैठ पाए। इसे थोड़ा सा मोटी कर देते हैं ताकि देखने में ज़्यादा अच्छी लगे। तो दोस्तों बस अब इतना ही। ये ड्राइंग पूरी तरह से कंप्लीट हो चुकी है। तो दोस्तों आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।